ये सैमसंग की 32 इंच की एलईडी है। इसका मॉडल नंबर है UA32F4000AR। इसमें नो साउंड का प्रॉब्लम है। इसको अभी ऑन करते हैं। पावर लगा दिया है। इसमें केबल भी लगा देते हैं। केबल लगा दी है और ये नो साउंड आ रहा है, ये आप देख लें। ये मैंने साउंड फुल खोला हुआ है इसका। ये म्यूट भी वर्क कर रहा है लेकिन कोई साउंड नहीं आ रहा, कोई साउंड नहीं आ रहा। तो आगे कंटिन्यू करते हैं, इसको खोलते हैं। इसका ये सैमसंग में ये होता है कि अगर डायरेक्ट पावर निकाली जाए तो डायरेक्ट ही ऑन होता है, इसलिए मैंने ये इसका IR जो है रिमोट और जो जॉयस्टिक चलती है वो मैंने निकाल दिए उसका तार, क्योंकि उसकी हमें ज़रूरत नहीं होगी। ये डायरेक्ट ऑन होगा पावर लगाते ही, ये पावर लगाते ही डायरेक्ट ऑन होगा। अच्छा, तो मोस्ट कॉमन फॉल्ट है इसमें सैमसंग में, ये देखें ये स्पीकर ये फटे हुए हैं। मुझे इनका ही लग रहा था डाउट, तो ये हमारे पास चेकिंग का जो स्पीकर एक पड़ा हुआ है वो लगा के देख लेते हैं इसका साउंड। पहले केबल लगा दी है ताकि कोई भी चैनल आ जाए। साउंड आ रहा है कार्ड से, लेकिन ये स्पीकर ख़राब है इस वजह से ये नो साउंड पे था। कार्ड से साउंड आ रहा है, बिल्कुल ओके आ रहा है, दोनों साइडें पे सही ओके आ रही हैं। अब यहाँ इसमें थोड़ा इशू ये होता है कि ये पतले स्पीकर हैं, बारीक हैं, पतले हैं, तो कोई मोटे स्पीकर इसकी जगह पे लगेंगे नहीं। अब ये जो मेरे पास ये वाला स्पीकर है, जैसे कि ये भी मोटा है और ये सैमसंग के ही स्पीकर हैं, तो ये भी चल जाएंगे इसमें, लेकिन ये चला के देख लेते हैं। लेकिन ये रहेंगे नहीं, ये भी यहाँ पे ये भी मोटे हैं। सेकंड चल रहा है, खुद से चूज किया था। थोड़े से मोटे हैं ये पतले हैं, हो गया है गलती तो वैसी बात ये रहेंगे नहीं, बाकी ये चल रहे हैं। बहुत मुश्किल होती है यहाँ पर। मुश्किल होती है क्या, किस हवाले से? तो अब जो है इसका हल ये है, देखा होगा आपने, कोई पतले वाले स्पीकर इसकी जगह पे हम लगा देंगे। मैं आगे कंटिन्यू करता हूँ पतले वाले स्पीकर ढूंढ के। अब देख लें, अब ये मैंने ये स्पीकर इसके ढूंढ लिए हैं जो इसमें रह सकते हैं इजीली। मैं आपको ये बता देता हूँ ये किस तरह से रहेंगे। ये देखें, ये स्पीकर जो ओरिजिनल वाले जो थे इनको हमें यहाँ से, ये आपको ख़राब नज़र आ ही रहे होंगे, तो ये खोल लेंगे इसके तारों को। अब मैं ये तार जो है इस पे ये सोल्ड करके आपको आगे कंटिन्यू करता हूँ। ये देख लें, ये तार मैंने पूरा निकाल लिया है, ये हमारा कनेक्टर वाला, जिसमें एक तरफ ये है और दूसरी तरफ ये है। इसे अभी हम सोल्ड करेंगे। मैं सोल्ड करके आपको दिखा दूँ। इस सब पे सोल्डिंग मैंने लगा देनी है पहले, फिर इजीली सोल्ड हो जाएगा। अब ये हमने सोल्डिंग कर देनी है। सोल्डिंग के बाद जो है टेपिंग भी करनी होगी इसको। ये
एक हो गया। ये आप देख सकते हैं ये दोनों स्पीकर लग गए हैं। अब इसे टेपिंग कर देंगे। इसका साउंड बिल्कुल ओरिजिनल जैसा ही होगा, क्योंकि ये भी जो है एक बॉक्स में बने हुए हैं स्पीकर ये लगे हुए, और इसके पीछे जो है बेस बनाने के लिए जो है वो इसकी बॉडी भी है। अब जो है ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब जो है इसे हम अपने लगाते हैं एलईडी में। पहले मैं आपको ये वापस लगा के दिखाऊं। ये साउंड आ चुका है। अब ये जो है मैं यूँ यहाँ पे बॉडी जो है उसमें चिपका दूँगा इसको। 1973 का मुतफ़िक़ा आइन एटमी प्रोग्राम भुट्टो के तहत कायदे अवाम फलाही रियासत के क़याम के लिए कोशा रहे। शहीद भुट्टो की फ़िक्र और सियासत ने अवामी शऊर का इनकलाब बर्पा किया। मजदूरों के लिए कवानीन। अब देखें मैं किस तरह से चिपकाता हूँ, आपको मैं बॉडी में दिखाता हूँ। अब ये जो है हमारा बैक कवर है, तो ये बैक कवर पे हम जो है ये देखें, ये मेरे पास इस तरह के स्पीकर हैं, तो मैं इसको लगा दूंगा, यहाँ पे चिपका दूंगा ना, कुछ इस तरह से चिपकाऊंगा मैं एक आपको ये चिपका के दिखा रहा हूँ। ये देखेंगे, ये मैं एल्फी डाल रहा हूँ इस पर। और ये मैं बस यहाँ पे ऐसे ही चिपका दूंगा। इसी तरह से मैं ये दोनों चिपका दूंगा यहाँ पे, और इसका फिर बैक कवर हम बंद करेंगे। अब ये दोनों स्पीकर चिपका दिए हैं, और अब इसे बंद करते हैं। पावर निकालते हैं, केबल निकाल दें। स्पीकर का तार अब इजीली कनेक्टर वाला हो गया, तो ये इजीली लग जाएगा। इसका ओरिजिनल जेन्युइन कनेक्टर आ गया, और ये हमारा रिमोट का कनेक्टर एक वो भी लग गया। अब ये इजीली बंद भी हो गया है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे स्पीकर इस तरह से चिपका दिए हैं, अंदर में चिपके हुए हैं ये एल्फी से। और अब इसकी पावर लगाते हैं केबल लगा के। हुसैन, अल्लामा फैसल इकबाल और यासीन आज़ाद ने ये अब आवाज़ आ चुकी है इसकी से। हमारी रेडी है ये अब। ये साउंड प्रॉब्लम में अब रेडी हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं। जहाँ आइन खामोश है, क्या पार्लियामेंट को आइन में तरमीम नहीं। हमने ये स्पीकर निकाल दिए। मैं आपकी एड एजेंसी ज्वाइन करना चाहते हूँ। ठीक है। तो कैसे दूंगी अपना? और ये अब चल रही है जिसमें है चावलों का पानी और